हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एमएम टेक्निकल। दोस्तों, मैं आज आपको स्टार एंड डेल्टा का सर्किट वायरिंग कैसे करते हैं आज आपको मैं बताऊंगा। कौन सा सर्किट वायरिंग? तो सर्किट वायरिंग स्टार डेल्टा का कैसे करते हैं। ये हमारे पास एक मेन कॉन्टेक्टर है, एक एमसीबी है। ये जो है हमारे पास ये हो रहा है डेल्टा कॉन्टेक्टर। ये कौन सा है? डेल्टा है, डेल्टा। और ये जो है स्टार है। ये हमारे पास दो कॉन्टेक्टर है, स्टार डेल्टा, और ये मेन कॉन्टेक्टर है। ये कौन सा है? मेन कॉन्टेक्टर है। तो अभी मैं आपको इसका वायरिंग कैसे करते हैं ये बताता हूँ, इसका सर्किट वायरिंग कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हमको एमसीबी से हमको 3 फेज लेना है। तीनों को क्या करना है? मेन में कनेक्ट करना। एक, दूसरा और तीसरा। ये 3 पोल एमसीबी है। 3 पोल एमसीबी से हमने 3 मेन कॉन्टेक्टर को हमने कनेक्ट कर लिया। अभी मेन कॉन्टेक्टर से हमको डेल्टा कॉन्टेक्टर में इसको कनेक्ट करना है। डेल्टा कॉन्टेक्टर में हम कनेक्ट करेंगे, यहां से ब्लू वाले से लेके एक हम लगा देंगे, फिर ब्लैक से लेंगे, कनेक्ट कर लेंगे, फिर हम रेड से लेके कनेक्ट करेंगे। चाहे हम एमसीबी से डायरेक्ट ले लें या कॉन्टेक्टर से लूप करके इसमें लूप कर लें। हम इसको यहां से इसको लूप कर लेंगे कहां पे? डेल्टा कॉन्टेक्टर में। अब डेल्टा कॉन्टेक्टर से अब हम मेन कॉन्टेक्टर से मोटर को कनेक्ट करेंगे। मेन कॉन्टेक्टर से हम मोटर को ले लेंगे, मोटर को क्या कर लेंगे? कनेक्ट कर लेंगे। मोटर को कनेक्ट कर ली। अब हमको जो है स्टार कॉन्टेक्टर से डेल्टा कॉन्टेक्टर को कनेक्ट करना है। हम जो है यहां से एक ले लेंगे, यहां से हम रेड वायर ले लेंगे, कनेक्ट कर लेंगे, फिर उसके बाद ब्लैक लेंगे, लूप कर लेंगे, फिर हम जो है ब्लू वाला क्या करेंगे? ये हमने डेल्टा से स्टार को लूप कर लिया। अब स्टार के जो ऊपर है हम इसको क्या करेंगे? इसको हम आपस में लूप कर लेंगे, एक दूसरे से लूप कर लिए। अभी हम इससे मोटर को कनेक्ट करेंगे। हम अभी इससे मोटर को कनेक्ट करेंगे। हम यहां से मोटर को कनेक्ट कर देंगे। मोटर को कनेक्ट कर लेंगे तो हम सबसे पहले मेन आ जाएगा सर्किट हमारा। कहां से आएगा? ये मेन से आ जाएगा हमारा सर्किट। कहां पे? एमसीबी में। और एमसीबी से हमको लेना है मेन कॉन्टेक्टर में। मेन कॉन्टेक्टर से लूप करना है डेल्टा में, और डेल्टा से एक अपना आउट से, डेल्टा के आउट से और स्टार के एक में हमको स्टार के आउट में लूप कर लेना है। और स्टार का जो ऊपर है हमको इसको स्टार बना लेना है। ये आपस में लूप करेंगे, ये क्या हो गया? स्टार हो गया। फिर हम इसको डायरेक्टली मोटर में कनेक्ट कर देंगे। तो ये सिंपल सा है। आपको उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। फिर मैं इसको आपको जो है नेक्स्ट वीडियो में आपको इसका पावर डायग्राम विथ प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। तो ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।